देखिए दोस्तों, ये है अशोक लेलैंड का अल्टरनेटर है, बस अल्टरनेटर होता है। अभी अशोक लेलैंड में ये 55 नंबर का अल्टरनेटर छोड़ के अभी BS6 में 100 एम्पर का अल्टरनेटर बनता है। इसको लुकास का SF45 का अल्टरनेटर बोलता है। तो चार्ज नहीं दे रहा है, रिपेयर के लिए आया है। देखिए, फैन ऑलरेडी फ्री हो गया। देखिए, पुली फैन घूम जाएगा, पुली लेकिन नहीं घूमेगा। तो चलिए खोल के देखता है इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है।
देखिए दोस्तों, टेस्टिंग तो सब कंप्लीट कर दिया है। रेक्टिफायर तो ठीक है, आप लोग देख चुका है, स्टेटर भी ठीक है, रोटर भी ठीक है। रोटर का ऑलरेडी सीलिंग चेंज कर चुका है वो, और एक फैन की बदली कर दिया उसमें। फैन का एक्चुअली बोर्ड गड़बड़ हो गया, ख़राब हो गया। इसमें मेन है जो ये जो पुल्ली नट है, ये कोई इससे पहले जो रिपेयर किया था, हो सकता है उसका हल्का टाइट कम हो रहा था, ढीला छोड़ दिया था, जिसके वजह से प्रॉब्लम है। अभी बहुत सारा फ्रेंड बोलता है तो मैं रेक्टिफायर चेंज करता हूँ तो रेक्टिफायर बार बार उठ जाता है। तो रेक्टिफायर बार बार उठने का कारण है, आप अल्टरनेटर में रेक्टिफायर आप ओरिजिनल लगा रहा है ना डुप्लीकेट लगा रहा है, टोटल सामान क्या लगा रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है। और आजकल जो जितना अभी नया BS6 बोलिए या जो नया नया मॉडल का अल्टरनेटर आ रहा है, सब हाई एम्पेयर का अल्टरनेटर आ रहा है, क्योंकि अभी AC टोटली बास बोलिए मशीन बोलिए सब में AC फीड है। तो उसका वजह से क्या है, अल्टरनेटर कंटिन्यू चार्ज करता है और रेक्टिफायर बहुत ज़्यादा हीट होता है। रेक्टिफायर रेगुलेटर दोनों ही बहुत ज़्यादा हीट होता है। तो आप अगर ओरिजिनलिटी लगाता है तो वो उसका डायोड बहुत हेवी रहता है, वो थोड़ा बढ़िया चलता है। और एक चीज़ है, ये फैन, ये कूलिंग का भी इश्यू होता है, क्योंकि आजकल सब AC चलता है, रेक्टिफायर बहुत ज़्यादा हीट होता है, कूलिंग का वजह से भी ये डायोड का फेलियर होता है। और सोल्डिंग, और जिसमें सोल्डिंग आता है उसमें सोल्डिंग उपयोग करना पड़ता है। तो ये सब ऑल्टरनेटिव में देखना पड़ता है। अभी फिलहाल आप लोग असेंबली देखते हैं। देखिए ऑल्टरनेटर तो कंप्लीट हो गया, अभी आप लोग को टेस्ट करके दिखाता हूँ।
देखिए टेस्टिंग तो कंप्लीट हो गया, चार्जिंग तो परफेक्ट दे रहा है, 27 प्लस 27.25 तक दे रहा है और पिन का वोल्टेज भी परफेक्ट आ रहा है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, नया फ्रेंड है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।